अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक। आई होप कि अब खैरियत से होंगे गाइस। आज हम बात करेंगे बॉर्ड शॉट मैच एप्लीकेशन के बारे में। जो बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे, क्या ये जो एप्लीकेशन है ये हमें इजी पैसा जैज़ कैश में जो है विड्रॉ देती है या फिर नहीं। जी गाइस, यहाँ पर आपको मेथड जो है इजी पैसा जैज़ कैश और पेपाल का रखा गया है। और मेन मेथड ये है कि इस एप्लीकेशन से जो है इजी पैसा जैज़ कैश से जो है विड्रॉ हम किस तरह करेंगे इस एप्लीकेशन का। आज मैं आपको फुल रिव्यू दूंगा गाइस। इस एप्लीकेशन का आपको फुल इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को आपने कंप्लीटेड वॉच करना होगा गाइस। अगर आप थोड़ी सी वीडियो को स्किप करेंगे तो आप इस एप्लीकेशन की रियलिटी और असलियत से रह सकते हैं। तो चलिए गाइस, आज के हम इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू कर देते हैं। शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब कर दें ताकि ऑनलाइन अर्निंग करने के लिए जो भी वीडियो मैं अपलोड करूं आपको सबसे पहले मिल सके। तो गैस बढ़ते हैं वीडियोस के बारे में। तो गैस यहाँ पर आपको इस एप्लीकेशन की जो है अर्निंग किस तरह किया जाता है तो इसको हम प्ले कर देते हैं टाइम वेस्ट किए बगैर। गैस यहाँ पर आप जो है अर्निंग तो है आप सिंपल यहाँ से आप कर सकते हैं। बॉर्ड को आपने एक ही टहनी पर आपने लगाना होता है और यहाँ से आप देख सकते हैं $5 हमने यहाँ से अर्निंग कर लिया है। तो गाइस यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा एक ऐड को आप वॉच करेंगे तो आपको $10 मिल सकते हैं। हम वॉच नहीं करेंगे, हम इस पर क्लिक कर देंगे तो ऐड को हम वॉच करेंगे तो हमारा बहुत सारा टाइम वेस्ट हो जाएगा। अभी तो ये आपको कह रहा है आप जो है ऐड देखना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं, नहीं देखना चाहते आप ना देखें। गैस बाद में आपका जो है लेवल कंप्लीट आपके ऊपर आते जाएंगे, आपको ऐड आपको बहुत सारे देता जाएगा। तो गाइस बात कर लेते हैं फ़िलहाल तो इस एप्लीकेशन की विड्रॉ के बारे में। विड्रॉ हम यहाँ से कर सकते हैं या फिर नहीं। विड्रॉ आपको यहाँ पर 30 लेवल कंप्लीट करने होते हैं। फिर आपको यहाँ पर ये कह रहा है इजी पैसा जैज़ कैश में आपको जो है विड्रॉ दूंगा। हालांकि गाइस इस तरह का कुछ भी सीन नहीं है। अगर आप इसके मैक्सिमम 30 लेवल जो है कंप्लीट कर लेते हैं फिर भी आपको यहाँ से विड्रॉ वगैरह नहीं मिलता, क्योंकि इस तरह की एप्लीकेशन फेक होते हैं। विड्रॉ हमें इसलिए नहीं मिलता है क्योंकि यहाँ पर कुछ साइनअप वगैरह नहीं मांगा इसने, ना ही यहाँ पर हमने अकाउंट बनाया है, ना ही इस एप्लीकेशन पे हमने साइनअप वगैरह किए हैं, रजिस्टर वगैरह हमारे नाम कुछ भी इसने नहीं लिया। तो गाइस आप खुद यानी कि आप देख सकते हैं इस एप्लीकेशन से जो है विड्रॉ बिल्कुल भी नहीं कर सकते क्योंकि हमें यहाँ पर कुछ भी साइनअप वगैरह नहीं लिया। इस तरह के एप्लीकेशन फेक होते हैं जो बहुत सारे एप्लीकेशन यानी कि प्ले स्टोर पर आ चुके हैं, जो बहुत सी एप्लीकेशन यानी कि यूज़ भी हो रहे हैं जिनको पता नहीं चल रहा। इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई है ख़ास आपके लिए जो आप स्कैम से इनके बच सकें। तो गाइज़ आई होप कि आपको बिल्कुल भी समझ आ चुका होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को आपने लाइक शेयर कर देना और चैनल को भी लाजमी से सब्सक्राइब कर दे। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए। अल्लाह हाफिज़।